जब मैं चला के घर रास्ते में मुलाकात हो रमज़ान में यहीं रहेंगे ना? इरादा तो है इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह मुलाकात होती रहेगी। इंशाअल्लाह। अल्लाह फजल फरमाए, सेहत और आफियत के साथ रखे हमें और आपको सबको रमज़ान में कुरान पढ़ने की और रोज़े रखने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। आप तशरीफ़ रखें महाराज, इधर से इधर से इधर से